फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने अमेज़न से सनफ्लावर सीड मंगाए हैं। मिट्टू आ जाओ, ले आ जा। आप देख सकते हैं और ये इस बेबी पैरोट मतलब अभी छोटा ही है, ये प्लाम हेड पैरोट है और इसे काफ़ी पसंद है। तो आइए हम इसे खोल के देखते हैं कि ये सीड कैसे है। तो ये अमेज़न से मंगाए हैं, आप देख सकते हैं। और ये यहाँ पे बिल और ये सब है। जी दोस्तों, तो आइए शुरू करते हैं। तो इसके लिए देख सकते हैं आप, इसमें ये सनफ्लावर सीड है। मैं आपको निकाल के बताता हूँ। इस तरीके के सनफ्लावर सीड है, ये आप देख सकते हैं। ये सनफ्लावर सीड है जो कि इस पैरोट को काफ़ी अच्छे लगते हैं। और ये भी 1 kg का ही है। जी देख सकते हैं, अंदर काफ़ी सारे सनफ्लावर सीड है। तो आपको अगर ये खिलाने हैं तो इसके अंदर से जो वाइट वाइट निकलता है इस तरीके का, ये देख सकते हैं। इस सनफ्लावर के अंदर से इस तरीके का निकलेगा। तो ये पैरोट को काफ़ी पसंद है। ये भी इसका पेट भरा हुआ है तो खा नहीं रहा ये, बाकी इसको तो वैसे बहुत पसंद है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा चैनल पसंद है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। लाइक करने के बाद इसे सब्सक्राइब और बेल का बटन भी दबा दीजिए, तो जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, इसकी अगली वीडियो में आपको, अगर ये बड़ा होता है तो इसे क्या खिलाना चाहिए उसके ऊपर बताऊँगा मैं। तो फ्रेंड्स, इस चैनल को लाइक ज़रूर कीजिए।